नमस्कार दोस्तों। सर्दी, खांसी, बुखार अगर तीनों है तो तीनों मिक्सिंग के लिए सबसे बेस्ट सिरप है सिनारेस्ट। सबसे पहले आप कोई भी दवा लें तो एक्सपायरी देख लें। देखिए इसका एक्सपायरी 2026 है और इसमें तीनों कॉम्बिनेशन मिला हुआ है, देख पा रहे हैं। और छोटे बच्चों में अगर 5 साल का बच्चा था 5 ml करके सुबह शाम दे सकते हैं। ऐसे तो कोई भी सिरप बॉडी वेट के अनुसार दिया जाता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ फॉर प्रोटेक्टिव यूज, यानी छोटे बच्चे के लिए है। फिर भी आप अपने डॉक्टर से सलाह के अनुसार ही लें।